हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ पैनासोनिक का टॉप लोड वॉशिंग मशीन है। उसको स्पिन लगाने के बाद 10 मिनट के बाद वो नीचे जाता ही नहीं है। तो वो लगा कर हम चेक करते हैं। अभी लगाया हूँ, देखिए नीचे जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं। अभी मैं 10 पे लगाया था, 10 का 10 पे ही रुका है, नीचे जा ही नहीं रहा है। वॉश चल रहा है, इसका मतलब पीसीबी का प्रॉब्लम है, स्पिन नहीं जा रहा है नीचे।